अगर आपकी एनर्जी फ्लैट टायर जैसी हो गई है तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। नमस्ते दोस्तों, चलिए आज बात करते हैं एक ऐसे सुपरफूड की जो आपकी सेहत को चमका देगा। लिवर। लिवर तो प्रोटीन का भंडार है जो आपके मसल्स को बनाएगा दमदार। विटामिन ए भी है जो आंखों और स्किन के लिए है वरदान। और सबसे बढ़िया बात, विटामिन B12 से भरपूर जो आपको रखेगा दिन भर एनर्जेटिक। बस एक सर्विंग से मिलेंगे आपको ढेरों न्यूट्रिएंट्स। और हाँ, ये आयरन का भी बड़ा सोर्स है, देगा आपकी बॉडी को फौलादी स्टैमिना। तो दोस्तों, हेल्थी और फिट रहने के लिए अपनी डाइट में लिवर जरूर शामिल कीजिए। और ऐसे ही और हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। खाओ, पावरफुल बनो।